अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका दोस्त मोहम्मद शबाज और आप देख रहे हैं रोज़ाना सीखो। आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसी हेल्पफुल वीडियो लाया हूं जिससे आप लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। जैसे कि आप लोगों को पता है टेलोटॉक पर डेली एक सवाल आता है, एक सवाल के हमें 10 रुपये मिलते हैं। उस सवाल का जवाब जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसी वीडियो में आप लोगों को मैं बताऊँगा कि आप लोगों ने कैसे उस सवाल का जवाब देना है। जी अस्सलाम वालेकुम। आज के सवाल का जवाब टेलोटॉक पर जो आज का सवाल आया है उसका जवाब मैं आप लोगों को आज बताऊंगा। आप लोगों ने टेलोटॉक को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आप लोगों ने यहाँ पर आना है। यहाँ पर आने के बाद आप लोगों ने कंटेस्ट को ओपन करना है। सीखो टेलो को ओपन करें। ओपन करते ही दुनिया का सबसे बड़ा परिंदा कौन सा है? दुनिया का सबसे बड़ा परिंदा है शुतुरमुर्ग। आप लोगों ने शुतुरमुर्ग पर क्लिक करके सबमिट कर देना है। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को मेरी ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। ऐसे ही अच्छी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को कर लें सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें।